नमस्कार, मैं कुसुम। आप देख रहे हैं खबर हरपल न्यूज। आइए रुक करते हैं आज की कुछ खास सुर्खियों की ओर। कृषि कानूनों के खिलाफ चल रहे किसान आंदोलन के बीच बुलाए गए भारत बंद का असर ग्वालियर में भी देखने को मिल रहा है। सैकड़ों की संख्या में किसान मोटरसाइकिल और ट्रैक्टर पर सवार होकर रैलियां निकाल रहे हैं और बाजार बंद करा रहे हैं। बंद को देखते हुए सुरक्षा के बड़े इंतजाम किए गए हैं। चौराहों पर और बाजारों में पुलिस बल तैनात किया गया है। प्रदर्शन में शामिल एक किसान ने कहा कि यह आंदोलन किसी एक राज्य का नहीं, पूरे देश के किसानों का है। हम कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन में अपना डीजल पेट्रोल फूंक कर आए हैं। हम मोदी सरकार को मनमानी नहीं करने देंगे। उधर प्रदर्शन में शामिल वरिष्ठ माकपा नेता रामविलास गोस्वामी ने भारत बंद के समर्थन में आयोजित ग्वालियर बंद को ऐतिहासिक बताया। के विरोध में है। 3 काले कृषि कानूनों को मैं बहुत संक्षिप्त में बता देता हूं। पहला कानून है जमाखोरी का, आप सब जानते हैं जमाखोरी से महंगाई बढ़ेगी। दूसरा कानून है कि न्याय एसडीएम करेगा और एसडीएम बोलता है कि किसानों के सर फोड़ दो। तीसरा कानून है मंडी खत्म करो कानून, सारी सरकारी मंडियां खत्म हो जाएंगी, प्राइवेट मंडियां रह जाएंगी, उससे भी महंगाई बढ़ेगी। तो हम किसानों के समर्थन में कांग्रेस पार्टी ने 19 दलों के साथ भारत बंद का आह्वान किया है। महंगाई से जनता त्रस्त है। 110 रुपये का मध्य प्रदेश में पेट्रोल है, 100 का डीजल है, 200 रुपये का खाने का तेल है, 1000 रुपये का सिलेंडर है और हर चीज़ महंगी पड़ गई है। कुछ भी लो, कुछ भी खरीदो, 25, 30, 35% हर चीज़ पर महंगाई बढ़ गई है। लोगों को नौकरियां मिल नहीं रही हैं, लोग बेरोजगार होते जा रहे हैं। तो ये जो बंद है महंगाई के विरोध में है, किसानों के समर्थन में है। व्यापारियों का बहुत बहुत धन्यवाद। आज ग्वालियर ही नहीं, मध्य प्रदेश ही नहीं, पूरे हिंदुस्तान के अंदर व्यापारियों ने अपना समर्थन दिया इसके लिए। आज अन्नदाता परेशान है, जो देश के लोगों को पालने का काम करते हैं, चाहे वो फर्टिलाइजर की कमी हो, चाहे किसान विरोधी कानून हो, उन सब के चलते अन्नदाता परेशान है। लगातार महंगाई की मार है, आम आदमी की, गरीब आदमी की कमर टूट रही है। इन सब के खिलाफ कांग्रेस पार्टी आज भारत बंद का, जो सभी पार्टियों ने, विपक्षी दलों ने, किसानों ने जो भारत बंद का आह्वान किया है, उसके समर्थन में कांग्रेस पार्टी मैदान में उतरी है और महंगाई के खिलाफ और जन विरोधी सरकार के खिलाफ कांग्रेस पार्टी इसी प्रकार सड़कों पर आने वाले समय में संघर्ष करती रहेगी। जब तक इस देश का अन्नदाता, जब इस देश का आम आदमी, किसान, मजदूर, नौजवान जब तक परेशान रहेंगे, तब तक कांग्रेस पार्टी संघर्ष करती रहेगी, सड़कों पर इसी प्रकार आंदोलन में जारी रखेगी। नहीं, लगातार कांग्रेस पार्टी तो महंगाई के खिलाफ, शहर की सड़कों के खिलाफ, शहरों की सड़कों की हालत है, सीवर, पानी, बिजली, इन सब को लेकर, और शहर में कानून व्यवस्था जिस प्रकार मध्य प्रदेश में दुरुस्त हुई है, जिस प्रकार पूरे मध्य प्रदेश में माफिया का राज चल रहा है, आज कोई भी आम आदमी 2 जून की रोटी भी चैन से नहीं खा पा रहा। इन सब के लिए हमेशा कांग्रेस पार्टी लगातार पिछले 1 वर्ष से संघर्ष कर रही है, सड़कों पर उतरी है और कांग्रेस पार्टी अपना आंदोलन जारी रखेगी। लेकिन आज जो बंद का समर्थन है, जो अन्नदाता के समर्थन में, किसानों के समर्थन में, जो सभी पार्टियों का जो बंद है, आज उसके समर्थन में कांग्रेस पार्टी भी सड़कों पर उतरी है और ग्वालियर को बंद कराने के लिए हम सड़कों पर घूम रहे हैं।